आज हम पता क्या करने वाले हैं? आज नहीं हम सारे किंडर जॉय खोलने वाले अच्छा हमको सिखा रिया है हैं सारे। कितना मजा आएगा, टॉय निकालूंगा इनमें से। तो चलो गाइस टाइम आ चुका है अनबॉक्स करने का। सबसे पहले कुणाल लड़ाई नहीं करनी, ठीक है? ठीक है। अपना अपना अनबॉक्स करना। ये लो, ये आप करो। फाइनली हमने इतने सारे किंडर जॉय खोल दिया और इतने सारे टॉय निकले, इतने सारे खाने के स्टिकर्स। अच्छा हमको सिखा रिया है। देखो इतने सारे टॉयज हैं इसमें और सारे खोल दिए। खाने वाले हमने नहीं खोले गाइस, ये सभी खाने वाले हैं। इनके अंदर चॉकलेट ही चॉकलेट है। देखो कितने सारे हैं भाई। गाइस ये हम बांट देंगे सबको।